He has some present assignments like working as Vice President of MP Kayaking Association, Associate Editor of Spectrum Official Journal of Folkar Science College, Indore. He is working as Associate Editor of Oriental Journal of Physical Science, Bhopal. And he has completed many assignments in past also, like Associate NCC Officer, Former Convener, the Indian Science Congress Association, Bhopal Chapter. He has served for 3 years at State Reputed Science College, Government Holkar Science College, Indore, from June 15 to May 2018. Apart from that, he has organized 60 conferences, seminars and workshops on water and environment. He has delivered about 150 motivational and awareness lectures at various schools, colleges and different institutions on water management, conservation and management of water resources. And also on traditional methods of water conservation. Well, there is a lot to talk about Dr. Prasher, but I'll now ask him to take over and would like him to start with his presentation. Please, sir. Okay, thank you. I'm very, very thankful to you, Professor Sharma and Professor Singh, for inviting me for this lecture. So this is simply a motivational lecture, or you can say awareness lecture, on water management need of the hour. First of all, I want to tell you, water is very precious. And if you know the water management, you can survive. One more thing, you heard the name of the Africa Cape Town in the year 2018. Zero day was there, means water was rationed over there. Pani bahut kam logon ko mil raha tha, rationing ke hisab se milna can be occurred in India also. The 10 important cities of world, in which Bangalore is also there, where in the coming years what is water down is there. So this is running out of water. It's a recent Niti Aayog report about 21 cities of India they will face water. It is important is Agra, Jabalpur, Chennai, Ahmedabad, Lucknow, Delhi, Indore, Bangalore, there are some, Kanpur, there are 61 cities, they will face water stress. This is a Niti Aayog report. By 2021, this year only, 21 major cities of India will run out of the water and face like the South Africa, Cape Town. The report also says that 40% of India's population will have no access to drinking water by. And if you are talking about the Chennai have 3 rivers, 4 water bodies, 5 wetlands and 6 forests. They have already died despite having better water resources and rents than any other metro cities. This report says 21 cities, that includes Delhi, Bangalore, Chennai, Hyderabad, they will run out of groundwater by 2020, this year. And it will affect around 100 million people. This is the Niti Aayog report. In my lecture, I want to discuss on the management of conservation of water, the water challenges, what are the different facts, and what are the different solutions, that is innovative technologies we have to discuss. Water resource management is the activity of planning, developing, distributing, and managing the optimum use of water resource. As you know, water is life. Because the Earth, which is one of the very important planet in our Milky Way galaxy, where 4 important spheres are there: hydrosphere, biosphere, lithosphere, and hydrosphere. If we talk about the living beings or the organisms, or the living things is there. Atmosphere is very important for the hydrologic cycle. So you can live without food for more than a month, but cannot live without water. Surface water bodies, which is present on the surface of the earth, and the lithosphere, which is basically related with the rocks. That is that branch is called hydrogeology. The important water resources which are present on the surface of the earth, they are the oceans, rivers, lakes, ponds, streams, reservoirs, glaciers are also there, always canals, hand pumps, they are all water resources. But the source of energy for all these is the sun.
and the source of water is rainfall. If we are talking about the global water budget, 97% means 97.2% water in ocean, that water we are using, but this is very important. 2.80% water available as fresh water. Out of this 2.80, 2.20 is the surface water. Important to note it, 2.15, out of this 2.15, that is available as glacier, and 0.01% it is available in lakes and the reservoirs, and only 0.04% water is present in streams, that is rivers, atmosphere and soil moisture. So people thinking that the rivers are there, reservoirs are there, but they are having only 0.04%. And the important surface water 0.2 is the 0.60, that is groundwater. Okay, and for all this, the water cycle is very important. Precipitation, it comes on the surface in the form of rain, snow, hail, whatever it is. When it comes on the surface, part of this it infiltrates to the ground, and the rest of the again it evaporates from the clouds, and the cycle goes on. So everybody must be knowing about this hydrologic cycle. So during this pandemic, proper 20-second hand wash requires at least 2 liters of water. WHO ने 20 हर आधे घंटे घंटे दो घंटे के बाद में हाथ धोना है. और आप ये समझिए कि यदि हमने 5 बार भी हाथ धोया इस तरह से, तो डे फैमिली ऑफ 4 वुड नीड एट लीस्ट 40 लीटर्स ऑफ वाटर डेली. अब आप समझिएगा, हमको डेली नीड्स के लिए पानी चाहिए, और इतना पानी जब हमको जरूरी है तो हमको पानी का मैनेजमेंट भी करना जरूरी है. तो वो पानी का मैनेजमेंट आप घर से भी कर सकते हैं, आपको गवर्नमेंट को पता नहीं है. आप ऐसे बहुत सारे छोटे छोटे टिप्स हैं पानी का मैनेजमेंट. हेलो सर. हेलो हेलो. यस ऑडिबल आवाज आ रही है भाई? यस सर, सर आ रही है आवाज. हेलो आवाज आ रही है ना? यस सर. अब हमारा रेनफॉल, रेनफॉल इज वेरी वेरी जस्सी फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, इट इज अनइवन. इफ यू आर गेटिंग मोर रेनफॉल इन द ईस्ट एंड लेस रेनफॉल इन द वेस्ट, एंड यू नो इंडियन रेनफॉल इज विद इन द टॉप 6 कंट्रीज इन द वर्ल्ड, बट द पैटर्न इज वी डू नॉट कंजर्व द रेन वाटर. दिस इज द मेन प्रॉब्लम. हमारे ईस्ट में भी इतना पानी होता है, चेरापूंजी को देख लीजिए. अब उस एरिया में जितना है वो जिन जगहों पे ईस्टर्न में एरिया, पर वी आर नॉट मैनेजिंग द वाटर रिसोर्स, वी आर नॉट कंजर्विंग वाटर रिसोर्सेज. और जो राजस्थान है, दिस इज अ वेस्टर्न स्टेट जहां पर पानी बहुत कम होता है. आप लीजिए कि 200 मिलीमीटर की बारिश होती है, और ये 200, 300, 400, 500 मिलीमीटर की बारिश को वो साल भर रोज के रखते हैं, बिकॉज दे हैव ट्रेडिशनल कंजर्विंग स्ट्रक्चर्स. सो दिस इज द मेन प्रॉब्लम ऑफ अवर कंट्री. वी हैव टू मैनेज, वी हैव टू कंजर्व द एनुअल रेनफॉल, जो कि आप समझ लीजिए कि 1100 के करीब 40 मिलीमीटर की बारिश हमारे देश में होती है. अभी आप ये डाटा को आप अलग कर दें, इसमें चीज ये थोड़ा सा वेरी हो सकता है कहीं. तो अब सपोज 70 मीटर पानी हमारे पास एनुअल रेनफॉल के रूप में है, तो आउट ऑफ दिस 123 मिलियन हेक्टोमीटर वाटर लॉस्ट इन एवापोरेशन ह्यूज अमाउंट, एंड 167 वाटर गोज एज रन ऑफ, एंड ओनली 80 मिलियन हेक्टोमीटर वाटर गोज एज सब सॉइल वाटर. आउट ऑफ दिस 80 मिलियन हेक्टोमीटर 4 मिलियन हेक्टोमीटर गोज इन सॉइल मॉइस्चर, एंड अगेन व्हेन इट इन सीपेज डाउन only 37 million hectometer water goes as ground water. And you know meteorological knows our rainfall is normal, rainfall will be normal, but if it is a storm is there, suppose 5 inches rainfall is there, it will infiltrate down, it cannot be sieved down, but it has run off. So the major problem of rainfall is maximum portion goes as run off, because the monsoon is very brief, only 100 hours of rain.
and you know the population goes on increasing day by day. We are thinking about 2000, our population must be around 1394 million, and for this we need 1341 cubic meter water. And if think about the 2050, our population must be around 1600 million, that is projected. And the projected per capita water is 40. ये इतना पानी हमको चाहिए 1140, और इतना पानी यदि आपके पास नहीं होगा हम वाटर स्ट्रेस हो जाएंगे. हम एज आई मेंशन बाय 2050 द वर्ल्ड पॉपुलेशन विल हैव ग्रोन बाय एन एस्टिमेटेड 2 बिलियन पीपल एंड 30% हायर देन टुडे एंड 2.1 बिलियन पीपल लैक एक्सेस टू सेफली मैनेज ड्रिंकिंग वाटर सर्विसेज. So by 2050, water crisis. And globally, what I told you, the runoff. Globally, over 80% of the wastewater generated by society, government, without being treated, are reused. This is a very, very big problem. Soil erosion, because when the storm is more, rainfall is more, will be effective, and the soil erosion comes on the surface. And due to the soil erosion, croplands carries away 25 to 40 billion tons of top soil every year. The result, soil fertility will be less and soil ability to regulate water, carbon and nutrients, it goes down. So the runoff containing large amount of nitrogen and phosphorus as a contributor. So to control this soil erosion, we must conserve the water. So today around 1.8 billion people live in degradation. This is another problem. And desertification, banjar ho rahi hai zameen, desert areas mein convert hoti ja rahi hai. So at least 65% of forest is a degraded state. Ab yadi humne pani ka management proper kiya to hum is sab cheezon ko hum sambhal sakte hain, control mein la sakte hain. As I mentioned you, wasted 30% water wasted in water distribution system in urban areas. जहाँ पाइपलाइन है वहां पर पानी वेस्ट होता है 30 to 40%. एंड अबाउट 80% वाटर कंबाई हाउस इन ड्रेन्स, सीवर में पानी चला जाता है. 80% पानी जो है हमारा वो सीवेज में जाता है. एंड 70% ऑफ वाटर वेस्टेड एज रन ऑफ. अब आप देखिए इतनी कैलकुलेट करेंगे इतना पानी हमारा वेस्ट जा रहा है, इस पानी को कंट्रोल करने की आवश्यकता है. वन मोर इम्पोर्टेंट थिंग, इन इंडिया रिवर्स आर क्लासिफाइड एज लेस मीडियम. हमारे पास 15 लार्ज रिवर्स हैं, 45 मीडियम रिवर्स हैं एंड 120 माइनर रिवर्स हैं. और यदि रिवर्स की बात करें जहां ओरिजिन होता है तो हिमालयन रेनियल रिवर जो बनाती है वो सबसे बड़ी है, और उसके बाद में पेनिनसुलर रीजन है, सीजनल रिवर्स हैं. और दूसरी बात है कि जो पूरा वाटर रिसोर्स है इंडिया का है वो 1955 बिलियन क्यूबिक मीटर. वो गंगा के अंदर 525 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी और ब्रह्मपुत्र में 585 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी है. यदि टोटल का हम देखें तो 58.5% तो टोटल दो नदियों से प्राप्त होता है. और आप समझ लीजिए कि ये वही पानी इतने लोग पीते हैं और कई तरह की बीमारियां होती हैं. तो वो करना है, संभालना है, वाटर को कंजर्व करना है, वाटर पॉल्यूशन स्टडीज करनी है, ये सब चीजें होना है हमारे देश में. और धीरे धीरे हो भी रहा है, कई एसटीपीज बन रही हैं वो गंगा धीरे धीरे. इंडिया पर कैपिटा अवेलेबिलिटी वाज 1730, 2006 में 1730 क्यूबिक मीटर्स पर पर्सन पर ईयर था. दैट वाज 1700 मार्क, दैट इज डिक्लेयर्ड बाय वर्ल्ड बैंक वाटर स्ट्रेस. यदि हम 1700 से नीचे जाते हैं तो हम वाटर स्ट्रेस हो जाते हैं. 2006 थे, आज की स्थिति में 2025 में हम 1341 होंगे. एंड दिस इज अ क्लोज टू दी वाटर स्केर्स, 100,000 के पास हमारा मार्क आ जाता है तो हम वाटर स्केर्स हो जाते हैं. अभी हम वाटर स्ट्रेस्ड हैं, पर वाटर स्ट्रेस भी हो सकते हैं, वाटर स्केर्स भी हो सकते हैं. हम 2025 अपना प्रॉपर मैनेजमेंट नहीं किया. और यदि हम 2050 की बात करें तो हमारे 2050 में जो प्रोजेक्टेड है वो 1140 क्यूबिक मीटर पानी हमारे पास होना चाहिए, पर हम वाटर स्केर्स के पास हो जाएंगे तो आने वाला समय बड़ा खतरनाक है, गंभीर है. यदि हमने जल प्रबंधन को, वाटर मैनेजमेंट को सही तरीके से नहीं निपटाया
तो आने वाले समय में जब जन बढ़ेगी, पानी की ज्यादा ज्यादा जरूरत पड़ेगी, हमको आवश्यकता इस बात की है कि हम पानी को कंजर्व करें, पानी को मैनेज करें। यह भी कहा गया है कि 2040 में ग्लोबली यदि आप देखें, जिसमें मिडिल ईस्ट है, नॉर्दर्न अफ्रीका है, पाकिस्तान है, तुर्की है, अफगानिस्तान है, स्पेन है, हम भी है, इंडिया भी है, वो सब हाई वाटर स्टेट। अभी हम 13th पोजिशन पे हैं मोस्ट वाटर स्टेट में वर्ल्ड में, और रिसेंट ईयर्स में चेन्नई, बेंगलुरु, शिमला जैसी जगह है जहां पर शिमला में ज्यादा पानी होता है, पर टूरिज्म के कारण इतना पानी वहां खर्च होता है, इतना पानी वेस्ट होता है कि वो पानी को आखिरी में गर्मी के दिनों में पानी की समस्या वहां पर होती। अभी इंडियन सिटीज और विलेजेस की बात करें तो बेंगलुरु, चेन्नई, कोलकाता, बुंदेलखंड, स्पेशली यूपी का जो एरिया है वहां पर वाटर शॉर्टेज होती है, ड्रॉट कंडीशंस आती है। और अभी जो कोविड की यदि हम देखेंगे तो हमको ज्यादा पानी की आवश्यकता है, और पानी की आवश्यकता यदि हमें ज्यादा है तो हमको कंजर्वेशन और मैनेजमेंट पर ध्यान देना बहुत ही आवश्यक रहेगा। वाटर बहुत ज्यादा जरूरी है, सरफेस वाटर उतना ज्यादा नहीं है, हमारे पास ग्राउंड वाटर ज्यादा है, जैसे आपको मैंने पहले मेंशन किया। तो टोटल यदि हम ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज की बात करें इंटायर कंट्री में, दिस इज 4 5, और लगभग यह CGWP की रिपोर्ट है जिसके हिसाब से 20 मिलियन ट्यूबवेल्स अभी इंडिया में है, और भी बढ़ गए होंगे, पर 20 मिलियन ट्यूबवेल्स उनकी रिपोर्ट के हिसाब से 50% ऑफ एग्रीकल्चर लैंड इज इरिगेटेड बाय ग्राउंड वाटर। हमें मतलब पानी पीने के लिए नहीं, आप एग्रीकल्चर में भी ग्राउंड वाटर का यूज हो रहा है, और 62% ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ वाटर रिसोर्सेज। सो इन अर्बन एरियाज द ग्राउंड वाटर इज द प्रिंसिपल सोर्स ऑफ वाटर, बिकॉज एवरीबडी व्हेन ही परचेज अ प्लॉट फर्स्ट ही ड्रिल, एवरीबडी इज हैविंग ट्यूबवेल इन द विसिनिटी, बट व्हाट हैपेंड व्हेन द मोर ट्यूबवेल्स आर देयर, दे विल नॉट गेट वाटर। सो देयर शुड बी प्रॉपर लेजिस्लेशन ऑल्सो। दिस इज अ रिपोर्ट ऑफ द CGWP ग्लोबली इंडियन स्टैंडर्ड भी, टोटल इंडियन 654 लुक्स वेर असेस्ड, आउट ऑफ दिस 16% आर ओवर एक्सप्लॉयड, 3% आर क्रिटिकल, एंड 11% इज सेमी क्रिटिकल, एंड 68 ओवर एक्सप्लॉयड मीन्स ग्राउंड वाटर डिप्लीटेड डाउन। द रिपोर्ट ऑल्सो हाईलाइटेड दैट इंडिया यूजेस द लार्ज परसेंट ऑफ द ग्लोबल टोटल, मोर देन दैट ऑफ चाइना एंड द US कंबाइंड। So India is also the third largest exporter of groundwater of the global total. पानी को export करते हैं, और ये सही कहा गया है कि the next world war will be over water. कितने conflicts हो रहे हैं ग्लोबल, हमारे देश में भी हो रहे हैं, different राज्य में हो रहे हैं, हमारे कस्बे में भी हो सकता है, हमारे मोहल्ले में भी हो सकता है, ये पानी का झगड़ा होता है, और आने वाले समय में ये माना गया है कि नेक्स्ट वर्ल्ड वाटर। इंडिया रिसीव्स नियरली 4% ऑफ द ग्लोबल प्रेसिपिटेशन एंड रैंक्स 133 इन द वर्ल्ड इन टर्म्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी पर पर्सन एंड 13th इन टोटल रिन्यूएबल वाटर रिसोर्स ऑफ इंडिया आर एस्टिमेटेड एट 1897 स्क्वायर किलोमीटर पर एनम। तो बाय 2025 इट इज इंडिया विल ज्वाइन कंट्रीज और रीजंस हैविंग एब्सोल्यूट वाटर स्कैसिटी। आपने इसराइल का नाम सुना होगा, इसराइल नंबर 1 वाटर स्ट्रेस्ड है। आश्चर्य होगा कि दुनिया के कई साइंटिस्ट इसराइल जाते हैं ट्रेनिंग लेने के लिए, वहां का वाटर मैनेजमेंट सीखने के लिए, क्योंकि वाटर स्कैस होने के कारण वाटर का मैनेजमेंट होता है, उस पानी को रीयूज करते हैं, एग्रीकल्चर में रीयूज करते हैं, और उसके बाद में वहां की जो फसलें हैं, वहां टमाटर है, वहां पर अच्छी तरह के वेजिटेबल्स और फ्रूट्स को वो पानी को लोग जाके देखते हैं। हम भी क्यों ना हमारा मैनेजमेंट इतना अच्छा हो कि दुनिया के लोग हमारी कंट्री में आए और हमारा मैनेजमेंट देखें। अब हमारी इंडियन सिचुएशन देखिए, डिप्लीटिंग डे बाय डे, आवर सरफेस वाटर इज पॉल्यूटेड बिकॉज द सीवेज वाटर गोज टू द सरफेस वाटर बॉडीज, आवर रेनफॉल इज वेस्टेड बिकॉज आवर पॉपुलेशन इज गोइंग इनक्रीज डे बाय डे, पॉपुलेशन ट्रेंड इज अवर्ड्स, द वाटर डिमांड is more because the population is more, the water demand will be more, the consumption of water will be more, so it results the scarcity of the water. About the industrial growth, this is also rising, increasing water business, it is also rising, choti bottle, badi bottle, bade bade tanker, ye sab aajkal aapko paise se mil jate hain, ye water business arbo kharb। अब यदि हम एग्रीकल्चर की बात करें, एग्रीकल्चर गोज डाउन, हमारा एग्रीकल्चर कम होता जा रहा है क्योंकि हमने एग्रीकल्चर लैंड में अर्बनाइजेशन कर लिया,
और इसके कारण क्या होगा, पानी के अंदर जो 80% वाटरबॉर्न डिसीज होती हैं, जब पानी आपको शुद्ध नहीं मिलेगा, अच्छा नहीं मिलेगा, तो हमारी हेल्थ खराब होगी, आसपास का पर्यावरण भी खराब होगा, तो द हेल्थ एंड एनवायरमेंट डिमिनिशेस। आपको यदि देख के यदि आप देखें हमारा फ्यूचर क्या होगा, इट इज अनसर्टेन, तो वी हैव टू मैनेज द वाटर रिसोर्सेज, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और अभी आप इंडिया की सिचुएशन देखें, कमल का बताया था कि वेस्ट ईस्ट से वेस्ट अनइवन है, उसी हिसाब से पानी अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके से गिरता है, और उसके कारण दो तरह के सीन आप हर्ट एंड डॉट्स। ये मुंबई का है कि वहां ज्यादा बारिश होने के कारण सीन ऐसा भी है जहां पर पानी नहीं है। आप समझ लीजिए कितना पानी होना चाहिए, ये एक कुआ है, नटवरगढ़ विलेज है गुजरात, यहाँ पर एक रविवार के दिन, ये 2003 का एक पिक्चर है, इसमें गांव के लोग एक बकेट पानी के लिए इकट्ठा हुए। अब आप समझिए जहां ज्यादा पानी होता है, जहां पानी बारिश कम होती है, वहां पर ये दृश्य आपको दिखाई देते हैं। तो ऐसे समय में पानी का मैनेजमेंट होना और बहुत जरूरी है। हमारे जितने ट्रेडिशनल मेथड्स थे, तालाब थे, वो सब आजकल नष्ट होते जा रहे हैं, उनको रिवाइव करने की आवश्यकता है, तभी हम वाटर मैनेजमेंट सही तरीके से कर सकते हैं। प्रॉब्लम क्या है, क्या क्या चीज है हमारे पास, जैसे कि हमारे पास साफ पानी नहीं है, वी डोंट नीड अ क्लीन वाटर, ड्रिंकिंग वाटर। हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी ये अपने उद्बोधन में बताया है कि हर व्यक्ति को स्वच्छ ले, जो भी नई जल शक्ति एक विभाग बना है जिसके माध्यम से सभी को स्वच्छ पानी पीने का मुहैया कराया जाएगा निकट भविष्य में। तो हमें अब स्वच्छ पानी की जरूरत है, उसमें पानी पॉल्यूटेड है, लोग ज्यादातर महिलाएं 5-5, 6-6 किलोमीटर दूर से पानी लेके आती हैं, और उसके बाद में कई किसान जब पानी नहीं होता महाराष्ट्र पानी के लिए तरसता है वो, क्योंकि उसकी फसलें खराब होती हैं और आत्महत्याएं होती हैं। व्हाट आर द डिफरेंट चैलेंजेस विद रिस्पेक्ट टू द गवर्नमेंट, दे आर हैविंग लैक ऑफ इंटीग्रेटेड वाटर मैनेजमेंट बट स्टिल वी आर लैकिंग inadequate enforcement of environment legislation. We don't have any legislation regarding to water. Water delay का कोई legislation नहीं है, कुछ जगहों पर ये legislation शुरू हुआ है कि जिसमें गर्मी के दिनों में जब पानी का संकट होता है तो कई ट्यूबवेल्स को administration acquire कर लेता है, और अभी से legislation लागू होना चाहिए। There is insufficient facilities for wastewater treatment. वो अच्छी वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट के लिए अभी आप समझ लीजिए कि 70-80% पानी जो है हमारा वेस्ट वाटर फ्रेश वाटर में जाता है, अभी एसटीपी इतने नहीं बने हैं कि हम उनको ट्रीट कर पाए, और लोकल टेक्नोलॉजिकल रिसर्च पानी के ऊपर बहुत कम है। यदि क्योंकि आने वाले समय में पानी एक ऐसा विषय है जिसको इस पर रिसर्च करना बहुत ही आवश्यक है। एंड द इम्पोर्टेंट चैलेंजेस, पब्लिक क्या करती है, वी आर वेस्टिंग वाटर, वी आर पॉल्यूटिंग वाटर, जो पानी हमारे द्वारा हो रहा है, जो पानी वेस्ट हो रहा है वो हमारे द्वारा भी हो रहा है। तो हम यदि अपने घर से इन दोनों चीजों को रोकने की कोशिश करेंगे तो आने वाले समय में हम पानी को मैनेज करें। ये भी चैलेंज है कि ग्लोबल क्लाइमेटिक चेंजेस हो रहे हैं, जहां पर बारिश नहीं होती थी वहां ज्यादा बारिश हो रही है, बारिश बहुत ज्यादा गति से हो रही है, ज्यादा स्ट्रॉम आ रहे हैं, और समझिए एक घंटे की बारिश में कई इंचेस पानी आ जाता है। कई मिलियन ऑफ इंडियंस जो है वो कई 20 स्टेट में स्पेशली यहाँ पर पानी में फ्लोराइड है, इन्होंने बताई कि इससे ज्यादा बीमारियां होती हैं। 40 मिलियन इंडियंस दे आर अफेक्टेड बाय वाटरबोर्न डिसीजेस, हर वर्ष इतने इंडियंस पानी की बीमारी निर्मित बीमारियां होती हैं उससे इफेक्ट होते हैं। 1.5 मिलियन चिल्ड्रन आर एस्टिमेटेड टू डाई ऑफ डायरिया, डायरिया से 1.5 मिलियन चिल्ड्रन मरते हैं साल भर। इंडिया रिवर कैरी 90% ऑफ द वाटर ड्यूरिंग रेनी सीजन पीरियड फ्रॉम जून टू नवंबर, 90% ऑफ द वाटर रिवर, बट ओनली 10% इज अवेलेबल ड्यूरिंग द अदर 6 months, मींस ड्यूरिंग समर वी आर नॉट गेटिंग वाटर फ्रॉम द रिवर्स, दिस इज द मेन प्रॉब्लम। वी हैव टू पाइप अवर रिवर अदर चैनल्स ऑफ द रिवर्स, वी हैव टू क्लियर द चैनल्स, वहां पर जितने भी उनके आसपास की एरिया है उसको ठीक करना है, और जो बड़ी नदियां उसकी सहायक नदियों को यदि हमने दुरुस्त कर लिया तो हमको परसेंट नहीं, हमको 50-60% पानी हमको साल भर मिल सकता है नदियों के द्वारा। और 600 डिस्ट्रिक्ट में से 250 डिस्ट्रिक्ट
वहां पर ड्रॉट कंडीशंस डेवलप हो जाती हैं उस टाइम. दिस इज अ वेरी वेरी बिग चैलेंज. हमारा 45% इंडिया का लैंड एरिया है, इट इज डिग्रेडेड. 90% ऑफ द सीवेज जनरेटेड बाय म्युनिसिपल काउंसिल्स एंड 50% बाय म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन गोज अनट्रीटेड. जैसे मैंने आपको बताया कि हमारे पास एसटीपीज उतने नहीं है कि हम पानी को ट्रीट करके सरफेस वाटर में डालें. एक और मुख्य समय पर जहां पानी की तकलीफ है, जहां पानी वाटर स्केस एरियाज है, वहां पर महिलाएं साल भर में यदि आप देखेंगे 14,000 किलोमीटर का सफर करती हैं हर साल पानी को लाने के लिए. ड्रिंक वाटर के लिए स्ट्रगल फॉर मोस्ट वुमेन इन द कंट्री. एज आई मेंशन रिवर्स हैव नो फ्लो, सो वी हैव टू मेक द मेन रिवर्स एंड द एडिशनल मींस सब्सिक्वेंट रिवर्स, उनको भी हमको स्वच्छ रखना है. वाटर विदाउट डिस्चार्ज, ग्राउंड वाटर इज नथिंग, इट्स ए सेफ डिपॉजिट. जैसे हमारा एफडीआर होती है ना, हमारे पास जो पैसा होता है वो हमारा फिक्स डिपॉजिट है. ग्राउंड वाटर इज फिक्स. उसमें यदि बिना पैसा डाले, यदि हम रोज 100 रुपए निकालेंगे या 1,000 रुपए रोज निकालेंगे, तो हमारा बैंक जो है खत्म हो जाएगा, हमारा अकाउंट खत्म हो जाएगा. उसी प्रकार से एक ग्राउंड वाटर है जो बना हुआ कई सालों से, इतना सालों का पुराना पानी है, जो ऊपर का सरफेस वाटर प्रेसिपिटेशन जो होता है वो नीचे नीचे रिचार्ज होकर उस वाटर लेवल को बढ़ाता है. लेवल को बढ़ाते हमने उसको रिचार्ज प्रॉपर नहीं किया तो आने वाले समय में वो ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो जाएगा, हमको ग्राउंड वाटर नहीं मिलेगा. और तीसरा जो वेस्ट वाटर होता है पॉल्यूशन होता है, और यदि सरफेस वाटर पॉल्यूट होता है तो उसका असर ग्राउंड वाटर पर भी पड़ता है, और ग्राउंड वाटर को हम रिपेयर नहीं कर सकते. इफ द ग्राउंड वाटर इज पॉल्यूटेड वी कैन नॉट बी रिपेयर. 21% जो इंडिया में है कम्युनिकेबल डिसीजेस, जिसमें कॉलरा, डिसेंट्री, हेपेटाइटिस, टाइफाइड, दे आर दी वाटर बॉर्न. और यदि एंड इट कुड बी प्रिवेंट, मतलब यदि हम हाथ धोने वाला जो अभी मामला है वो यदि पहले भी यदि हम WHO के नियम को पालन करते तो हमको ये सब बीमारियां वाटर बॉर्न डिसीजेस नहीं होती. कोविड तो अभी आया है, कोविड के लिए जो अभी आप हर बार पानी से हाथ धोइए, इससे कई बीमारियां जो यहाँ पर मेंशन मैं कर रहा हूँ इसमें से कई बीमारियां 50% कम हो चुकी है. अब आजकल यदि आप देखेंगे तो सब कम तादाद में मिल रहे हैं के पेशेंट्स. वह एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि हमारे घर से जो सीवेज जाता है उसके बारे में हमको नहीं मालूम. पानी कहाँ से आता है हमें इसके बारे में नहीं मालूम. शहरों में क्या होता है, पानी जो होता है वो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा आता है, पाइपलाइन सिस्टम से आता है, तो कहां से आ रहा पानी ये नहीं मालूम. आप 25 साल पहले की देखेंगे तो पॉपुलेशन कम थी, पानी का रिसोर्स आसपास ही था जहां से पानी आपके शहर में मिलता था, पर जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती गई आपको पानी बना. और मेट्रोज में तो बहुत बुरी हालत है, 200, 300, 400 किलोमीटर दूर से पाइपलाइन से पानी को शहर में लाया पड़ता है, तब जाके मेट्रोज में पानी मुहैया कराना पड़ता है. चेन्नई में तो बहुत बुरी हालत है, चेन्नई में तो डिसैलिनेशन प्रोसेस अब शुरू हो गया, 2 डिसैलिनेशन प्लांट वहां लग चुके हैं, तीसरा और प्रोसेस में है, क्योंकि तो बिना उसके उनको पानी को उस चेन्नई को नहीं फीड किया जा सकता. तो इस पर जरूरत है, दिस इज सीरियसली थिंकिंग कि हम पानी को जो बाहर भेज देते हैं और पानी को बाहर से जो लाते हैं करोड़ों अरबों रुपया उसमें खर्च होता है. एक थोड़ा सा मैं आपको उदाहरण के तौर पर दूंगा, चेन्नई जो है वीरनम लेक से 235 किलोमीटर दूर से पानी लाया जा रहा है, और एक और नया एक्सटेंशन प्रोजेक्ट वहां बनाया वो 300 किलोमीटर से चेन्नई में पानी आ रहा है. बेंगलुरु को देखेंगे तो कावेरी नदी पानी आ रहा है मीटर दूर से. दिल्ली की स्थिति आप देखेंगे तो टेरी डैम 400-500 किलोमीटर दूर है, वहां से टेरी डैम से पानी लाने की संभावना है. हैदराबाद में मंजीरा डैम और नगर जो कि 105 किलोमीटर दूर है वहां से पानी लाया जाए. मुंबई में वैतराना और तानसा डैम, बस्सा डैम जो कि 90 और 105 किलोमीटर दूर है वहां से ज्यादा आवश्यकता है. जोधपुर, जो जोधपुर सबसे ज्यादा वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर थे, ट्रेडिशनल कई तालाब थे वहां पर, आज की स्थिति ऐसी है कि जोधपुर में पानी की समस्या है और पानी 200 किलोमीटर इंदिरा गांधी कैनाल से लाया जाए. भोपाल और इंदौर में भी नर्मदा रिवर से पानी आता है और एक यशवंत सागर डैम से इंदौर में पानी आता है. तो ये कुछ शहरों की बात है, ऐसे शहर है जहां पानी की समस्या को निदान करने के लिए दूर से पानी को लाया जाता है और उससे पाइपलाइन आती है और शहरों में वाटर डिस्ट्रीब्यूशन होता है. और कितना पानी
हम पानी एज वेस्ट वाटर, हमको इसके बारे में मालूम, हम तो फ्लश करते हैं, फॉरगेट करते हैं कि पानी कहाँ जाता है, किस नदियों को, किस सरफेस वाटर को पॉल्यूट करता है, वी कांट से। और ये सब चीजें आगे जाकर हम हो सकता है कि लोग सोचते हो कि हम तो 50-60 साल है ना हमको, पर आने वाला जो भविष्य है जिसको पानी की समस्या होगी, यदि वो पॉल्यूट पानी पिएगा तो हमारी जनसंख्या मेरे ख्याल से यदि इस तरह से चलती रही तो नहीं रह पाएगी जितना हम एस्टिमेट कर रहे हैं। सॉल्यूशंस क्या हो सकते हैं? जैसे मैंने पहले आपको बताया वाटर लेजिस्लेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे इसमें कानून बनना चाहिए, पूरे देश में कानून बनना चाहिए पानी के लिए कि पानी को किस तरह से कोई बर्बाद ना करे, प्रॉपर मीटरिंग हो पानी की, क्योंकि पानी सस्ता है, सुलभ है, इसलिए लोग उसको मिले। यदि पानी को यदि आपने प्राइसिंग कर दी, उसका बिलिंग कर दिया लाइक इलेक्ट्रिसिटी, तो आने वाले समय में लोग उसको कम खर्च करेंगे, अपने हिसाब से खर्च करेंगे, तो हम करोड़ों लीटर बच सकते हैं। जैसा कि पीएम ने बताया कि वाटर अवेलेबिलिटी फॉर ऑल, ये होगा, पानी सबको मिलेगा, सबको सुलभ होगा। हमें पानी की वाटर बॉडीज को कंजर्व करना है, वाटर बॉडीज हमारे देश में कई तालाब हैं जो खत्म हो चुके हैं, उन सबको यदि हम रिवाइव करें और जो अभी प्रेजेंट में है, रिजर्वायर्स हैं, तालाब हैं, उनकी सफाई प्रॉपर करते रहें तो हमको पानी का उतार सकते हैं। और यदि फ्लड और ड्रॉट की कंडीशन कब होगी? जब हम प्रॉपर मैनेजमेंट करें। जैसे इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स की बात हो रही है, ये डिबेटेबल विषय है, कुछ लोग इसमें कुछ उसको बोलते हैं कि ये गलत है, कुछ लोग उसको बोलते हैं कि ये सही है, एक जगह जब ज्यादा पानी आता है इसमें तो हम उसको पानी को कहीं डाइवर्ट करें, तो इस पर कभी और कहीं हम बहस करें, कई सेमिनार्स होते हैं इंटरलॉक। पर यदि एक बेसिन के अंदर यदि हम करें, मेरा जो व्यू है कि यदि हम एक बेसिन के अंदर इंटरलिंकिंग यदि आप करते हैं तो शायद हम फ्लड और ड्रॉट की कंडीशंस को सुधार सकते हैं। सप्लाई और सैनिटेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, पानी साफ सुथरा मिलना चाहिए और सभी को मिलना चाहिए। वाटरशेड मैनेजमेंट की प्लानिंग अच्छी तरह से होनी चाहिए, क्योंकि जितने वाटरशेड हैं उनके पूरा का पूरा जो एरिया है वो, और एक वाटरशेड मैनेजमेंट में आपको कई प्रकार की चीजें मिलती है, उसमें पानी नहीं मिलता, उसमें कई इकोलॉजी है, कई फॉरेस्ट है, बहुत सारी चीजें उसमें इन्वॉल्व होती है। रिसर्च और ट्रेनिंग ये जरूरी है, मेट्रो पॉलिसी का हिस्सा है कि इस पर पानी पर सबसे ज्यादा रिसर्च करी जाए और ट्रेनिंग भी सबसे ज्यादा करी जाए। ऐसे कई ट्रेनिंग सेंटर हर स्टेट में होना चाहिए जो कि उनको ट्रेनिंग दे सके पानी के ऊपर, और वो अपना स्टार्टअप करें, अपना एनजीओ बनाए और उसके बाद में फर्दर अच्छा काम करें अपनी कंट्री के लिए, अपने डेवलपमेंट के लिए। और पानी पॉलिसी में भी ये बोला गया है कि पानी को जितना वेस्ट हो रहा है उसको यदि हम उन्हीं जगहों पर रोक देंगे तो हम पानी को मैनेज करना सीख जाएंगे। एक ऐसा नाम है जो आपने सबने सुना होगा कि जो बरसात होती है उस बरसात के पानी को जमीन में डालना। अब एक लेमैन की भाषा में तो देख लीजिए, पर ये संभव नहीं है, क्योंकि बीइंग ए हाइड्रोजियोलॉजी एंड स्टूडेंट्स ऑफ जियोलॉजी यू मस्ट नो कि दी ग्राउंड वाटर प्ले इन द रॉक्स, पानी जो है वो रॉक्स के अंदर होता है और सॉइल इज ए वेदर्ड प्रोडक्ट ऑफ रॉक, तो सॉइल के अंदर भी पोरोसिटी होती है, रॉक्स में भी पोरोसिटी होती है, उसमें माइन्यूट पोर्स होते हैं और पानी रिस रिस कर उन पोर्स में जाता है, तो सभी रॉक्स में पानी नहीं हो सकता, सभी रॉक्स पोरस नहीं हो सकती सब, तो वो हाइड्रोजियोलॉजिस्ट जानता है कि किन रॉक्स में अच्छी पोरोसिटी है, और पोरोसिटी के साथ में दूसरा गुण होता है दैट इज कॉल्ड परमेबिलिटी। परमेबिलिटी मींस टू ट्रांसमिट वाटर, मींस पोर टू पोर इट डिस्ट्रीब्यूट्स वर्टिकली एंड हॉरिजॉन्टली एंड आफ्टर सम टाइम इट कंप्लीट सैचुरेट द रॉक्स, और ये धीरे धीरे होता है, वेरी स्लो प्रोसेस, ग्राउंड वाटर रिच होता है। इसीलिए हर डिस्ट्रिक्ट में एक हाइड्रोजियोलॉजिस्ट होना चाहिए, ये मेरा एक पर्सनल व्यू है कि बिना हाइड्रोजियोलॉजिस्ट के हम पानी का मैनेजमेंट, और ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करने के लिए देर आर सो मेनी टेक्निक्स, हम कभी इस पर दूसरा कभी और लेक्चर आपको बताएंगे, देर आर सो मेनी रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स एंड आर्टिफिशियल रिचार्ज टेक्निक्स। तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज दो प्रकार से हो सकता है, मैनुअली एंड आर्टिफिशियली। मैनुअली जब प्रेसिपिटेशन होता है तो वो सॉइल के ऊपर कॉन्टेक्ट में आता है, और यदि जब पुराने लोग बोलते हैं धीरे धीरे जब बारिश होती है इंटरमिटेंट रेन दैट इज कॉल्ड, एट दैट टाइम द सॉइल्स आर एब्जॉर्बिंग मोर वाटर, एफ द स्टॉर्म इज मोर वाटर इज रन ऑफ,
तो पानी धीरे धीरे यदि आता है तो वो सॉइल को पहले सैचुरेट करेगा, उनकी पोर्स बोरस को सैचुरेट करेगा और धीरे धीरे वो नीचे ट्रिकल डाउन होकर ग्राउंड वाटर में आएगा, मतलब आएगा। और रॉक्स यदि अच्छी पोरोसिटी उनके अंदर हुई तो पानी को एब्सॉर्ब कर लेंगे, और यदि उसके अंदर एक और परमेबिलिटी वाला गुण यदि हुआ तो वो पानी और आगे तक बह जाएगा और एक ग्राउंड वाटर स्टोरेज बनाए। इस तरह से एक हाइड्रोजियोलॉजिस्ट की जानकारी के हिसाब से ही इन सब स्ट्रक्चर्स को बनाना चाहिए। वन मोर इंपॉर्टेंट सॉल्यूशन, रिसाइकलिंग एंड रीयूज ऑफ म्युनिसिपल। आजकल तो कई इंडस्ट्रीज में एसटीपीज लग जाते हैं, वो पानी को तभी छोड़ते हैं, एक नियम बना है एनवायरमेंटल लॉ है कि हर इंडस्ट्रीज में एसटीपी होना चाहिए, वो वेस्ट वाटर को सरफेस वाटर में। पर कई जगह पर अभी भी आप देखते हैं कि कई इंडस्ट्रीज का वेस्ट जो है वो सरफेस वाटर में कई नदियों में जाता है। तो हमारी सबसे बड़ी आवश्यकता है कि आने वाले पानी को रिसाइकिल करें और रीयूज करें। रिसाइकिल का मतलब, यदि आपके घर में पानी है, आपके घर का किचन का पानी है, तो किचन का पानी खराब नहीं होता, और यदि आप जितना पानी होता है वो भी ज्यादा खराब नहीं होता। यदि उन दोनों की टैपिंग आपने प्लम्बर से नीचे की तरफ जहां पर पानी इकट्ठा होता है उसको एक जगह पर स्टोर कर दिया, और उसके बाद में उस पानी को फिर छत पर फिर एक बार यदि टंकी में आपने रख दिया तो वो पानी आप अपने टॉयलेट्स में यूज कर सकते हैं। तो दिस इज रिसाइकलिंग जो आप अपने घर में शुरू कर सकते हैं। तो इस तरह से यदि हम करोड़ों लीटर रिसाइकलिंग में बचा सकते हैं घर पर। और यदि आप गवर्नमेंट लेवल पर देखेंगे तो आपका जो सीवेज का वाटर होता है, जो कि हम उसको ग्रे वाटर बोलते हैं, ये ग्रे वाटर अल्टीमेटली हम उसको ट्रीट करेंगे, और उसको ट्रीट करने के बाद में जो पानी होता है वो एग्रीकल्चर में भी यूज हो जाता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है कि जो जब जमीन पे आता है, जिसको मैंने बोला था कि आपकी सॉइल डिग्रेड होती है, तो उसका जो रिटर्न फ्लो होता है वो इरिगेशन से सीधे सीधे लो लाइंग एरियाज में चल जाता है। तो उस रिटर्न फ्लो हम उस पानी को रोकना है ताकि वो जमीन के कॉन्टेक्ट में, सॉइल के कॉन्टेक्ट में रहे और नीचे की तरफ सीप करे। फिर अभी इंटरबेसिन ट्रांसफर की जैसे मैंने बात करी, इंटरबेसिन ट्रांसफर इंपॉर्टेंट माय व्यू। एंड वन मोर इंपॉर्टेंट, वर्चुअल वाटर। वर्चुअल वाटर एक ऐसी चीज है, बिल्कुल नया साइंस है, कि एक कपास का पौधा यदि लगता है, उसको लगते लगते पानी उसमें यूज हुआ, और जो कपास जब निकल के आया, उसके बाद में कॉटन इंडस्ट्रीज में गया, उसके बाद में जब साड़ी बनी या आपका कोई कपड़ा बना, उसमें कितना पानी लगा, वो पूरा का पूरा दैट इज कॉल्ड वर्चुअल वाटर, या यू कैन से हिडन वाटर, जो आपको दिखाई नहीं देता पर वो पानी होता है। तो इस वर्चुअल वाटर को भी यदि हम देखें, हम सबसे बड़े वाले हैं वर्ल्ड में, हम पानी को, ये वर्चुअल वाटर को एक्सपोर्ट करते हैं शुगर कैन के रूप में, कॉटन के रूप में, कॉफी के रूप में, ये कैश क्रॉप्स हैं जो हम दूसरे देश को भेजते हैं, तो हमारा ये वर्चुअल वाटर चला जाता है। हम पानी को मंगवाते बहुत कम है, पानी को भेजते ज्यादा है वर्चुअल वाटर के रूप में। अभी इसके बारे में आपको मैं आगे बताऊंगा। ड्रिप इरिगेशन इज शुड बी, क्योंकि जितना पानी आप, एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं, आप घर में यदि एक गमला आपके पास है, आप यदि उसमें एक बाल्टी पानी डाल दोगे तो आपका पानी पौधा जो होगा, उस पौधे को जितना पानी चाहिए आप उतने ही दीजिए। उसी तरह खेती की बात है, हम खेती में क्या करते हैं, पहले से फ्लडिंग एक मेथड होता है, भले अभी भी यूज करते हैं, पूरा पानी इरिगेशन लैंड में डाल देते हैं, उससे कई पौधे नष्ट हो जाते हैं, हमको उतने ही पानी चाहिए। तो माइक्रो इरिगेशन सबसे इंपॉर्टेंट, ड्रिप इरिगेशन है, स्प्रिंकलर है, ऐसे बहुत सारी टेक्निक साइंटिस्ट ने बनाई है, एग्रीकल्चरिस्ट ने बनाई है, उन्होंने नई किस्में भी पैदा करी है जो ज्यादा इरिगेशन देती है। तो ये आज आने वाले समय में ये जरूरी है, इनोवेटिव आइडियाज आता रहता है। शुड बी ए प्रॉपर रिलेशन बिटवीन सरफेस वाटर एंड द ग्राउंड। इफ द सरफेस वाटर इज प्योर, इफ इट इज सेफ, अवर ग्राउंड वाटर विल बी सेफ। सो प्योर सरफेस वाटर, तो जितना सरफेस वाटर आप ऊपर की तरफ रखेंगे बरसात के बाद, जितना पानी रिजर्वायर्स में, तालाब में, जगह लेक्स में रहेगा, उतनी ऊपर को रिच करेगा और वाटर टेबल मेंटेन होगा। दूसरी चीज, यदि हमने ट्यूबवेल्स खोदे 400 फीट, 500 फीट, 1000 फीट, अब इफ दी 500 फीट, 600 फीट, तो हम वहां पर कौन सी एक मोटर यूज करेंगे पानी को ऊपर लाने के लिए।
जब पानी को ऊपर लाने के लिए मोटर यूज करेंगे तो इलेक्ट्रिसिटी लगे। तो जितना पानी आप जितने यूज करेंगे, जितना पानी को निकालेंगे, उतनी ही आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी खर्च होगी। यदि आपने ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी करी तो हमारी एनर्जी भी खर्च होगी। हमको ये जितना कम हो हमको कम एनर्जी लगाना पड़ेगा। कम एनर्जी कब लगेगी? जब आपका वाटर टेबल ऊपर की ओर आ जाएगा। जब ऊपर की तरफ आएगा तो हमारी एनर्जी भी सेव होगी। वन ऑफ अदर थिंग इज ग्राउंड वाटर टू बी रिचार्ज कंसिस्टेंटली। वी हैव टू रिचार्ज आर्टिफिशियली और नेचुरली, वट एवर इट इज, ग्राउंड वाटर शुड बी रिचार्ज। हमारा जो सेफ डिपॉजिट है वो चाहिए। जैसे आपके मोबाइल में रिचार्ज आप करवाते हो, यदि आपने नहीं कराया 3 महीने के बाद खत्म हो जाएगा। उसी तरह से ग्राउंड वाटर भी प्रॉपरली रिचार्ज होना चाहिए। हमारे देश में सिविलाइजेशन आया है तब से कई ट्रेडिशनल मेथड्स यूज होते हैं। इस पर एक पूरा का पूरा हमारा लेक्चर है, ट्रेडिशनल मेथड्स ऑफ वाटर कंजर्वेशन टेक। इस पर हमको फिर से भी आपने देखा होगा बाउडीज हैं, तालाब हैं। पुराने समय में लोग तालाब बनाते थे, धर्मशालाएं बनाते थे, उसके बाद में उन तालाबों का मेंटेनेंस वहीं के लोग करते थे। पर आज के समय में गवर्नमेंट से पैसा आना चाहिए तभी वो तालाब सुधरेगा। तो ये ट्रेडिशनल मेथड्स हैं उन बाउडीज को, उन तालाब को, टांकों को, ये सबको आप यदि फिर से रिवाइव करेंगे तो आप उतनी जगह उतना पानी रहता है। क्योंकि ट्यूबवेल का भी आप देखें डाया, दिस इज 6 इंच डाया, कहीं कहीं 4 इंच डाया होता है। तो 4 इंच डाया में पानी का वाटर कॉलम कम होगा। पर यदि आप एक ऑर्डिनरी, इसलिए उन ट्रेडिशनल मेथड्स को यदि आप अपनाते हैं के लिए उनकी ट्रिब्यूटरीज को भी अच्छा रखना है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग इट शुड बी मैंडेटरी, ये लेजिस्लेशन में आना चाहिए। इट शुड बी मैंडेटरी इन अर्बन एरियाज, डिपेंडिंग, वेरी इंपॉर्टेंट, डिपेंडिंग ऑन दी हाइड्रोजियोलॉजी। वन हाइड्रोजियोलॉजिस्ट मस्ट बी इन ईच एंड एवरी डिस्ट्रिक्ट। जैसे मैंने आपको बताया, हाइड्रोजियोलॉजिस्ट टू बी अपॉइंटेड इन ईच एंड एवरी डिस्ट्रिक्ट। और दूसरा इंपॉर्टेंट, स्टेट ग्राउंड वाटर बोर्ड है जिसका फंक्शन बहुत सारे कामों में होता है, मैनेजमेंट के लिए होता है। पर स्टेट ग्राउंड वाटर बोर्ड अपने स्टेट के लिए काम कर सकता है समन्वय के हिसाब से, कोऑर्डिनेशन के हिसाब से। तो मेरे ख्याल से ये दो बातें जो है आपके लिए बहुत अच्छी होगी कि देयर शुड बी ए सेपरेट स्टेट ग्राउंड वाटर बोर्ड एंड हाइड्रोजियोलॉजिस्ट टू बी अपॉइंटेड इन ईच एंड एवरी डिस्ट्रिक्ट, दिस इज मैंडेटरी। जैसे कन्वेंशनल मेथड, ट्रेडिशनल मेथड्स को हमको रिस्टोर करना है, रिवाइव करना है। हमारा क्रॉपिंग पैटर्न एग्रीकल्चर का हमको बदलना है। जरूरी नहीं कि हम एक ही तरह के क्रॉपिंग पैटर्न को लें। इसमें एग्रीकल्चर ने बहुत अभी इनोवेटिव आइडियाज दिए हैं, क्रॉपिंग पैटर्न को बदला भी है। कई उन्होंने ऐसे फीचर्स भी लाए हैं जिसमें कम पानी लगता है, कम पानी की फसलें हैं। उसके बाद में एक पब्लिक जो होती है उसकी जगह पर यदि हम पब्लिक और गवर्नमेंट को साथ में लेके चलें तो दिस विल बी अल्टरनेटिव फॉर वाटर क्राइसिस। एंड ट्रेनिंग इज मस्ट अवेलेबल, शुड बी मेड अवेयर एंड ट्रेंड ऑन द टेक्निक्स ऑफ वाटर कंजर्वेशन, वाटर मैनेजमेंट टेक्निक्स। सबसे इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ महिला है, जो चाहे घर में ले लीजिए, कहीं भी देखिए, खेतों में देख लीजिए, सबसे ज्यादा महिलाएं काम करती। तो वुमेन शुड बी ट्रेंड एज वाटर मैनेजर फॉर द बेटर यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर। एंड जो भी डिजाइन किए जाए, कीपिंग व्यू द वुमेन एज वाटर यूजर्स। हमें म्यूनिसिपल पाइप्स को जो लीक होते हैं, इसमें जो सीपेज होता है, यदि आप एक एक बूंद पानी भी यदि देख रहा तो कई लीटर पानी दिन भर में चला जाता है। यदि आप उसको कैलकुलेट करेंगे साल भर में हजारों लीटर, लाखों लीटर, तो उन पाइप्स को, पुरानी पाइपलाइंस को हमको फिर से सही करवाना चाहिए। रेन वाटर हार्वेस्टिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। अनदर वन, फिर वाटर कंजर्वेशन, इरिगेशन, माइनर इरिगेशन जो भी है, स्प्रिंकलर, इनको यूज करना चाहिए। डिफोरेस्टेड एरियाज में जहां पर लैंड डिग्रेडेशन हो रहा है, जहां सॉइल बाहर निकल रही है, ना बंडिंग्स लगाते हैं, हिल्स पर बंडिंग्स लगाते हैं, कंटूर बंडिंग्स कहलाती हैं। उस पर यदि वो कंट्रोल बंडिंग में हमने छोटे छोटे सैंपलिंग्स कर दी तो उसका इकट्ठा हो जाएगा स्टेप में, और उसके बाद में आपका ऊपर से लेके पानी नीचे नहीं आएगा, और नीचे नहीं आने के कारण सॉइल का डिग्रेडेशन भी नहीं होगा, सॉइल का इरोजन भी नहीं होगा। तो ये कई
पहाड़ियों को जो नेकेड सर्वाइव कर सकते हैं उनको मैनेज कर सकते हैं, इस तरह से हमारा जो सरफेस वाटर है वो भी इनरिच होगा, ग्राउंड वाटर का मूवमेंट भी अच्छा होगा। सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट इज इंपॉर्टेंट थिंग, सेव वाटर कैंपेन्स दैट इज अवेयरनेस, दिस इज वेरी वाइटल टू मेक पीपल एवरीवेयर अटेंटिंग ऑफ द डेंजर ऑफ वाटर स्केसिटी। एवरीबडी मस्ट बी नो वॉट इज वाटर स्केसिटी और आने वाले समय में क्या होगा, क्योंकि नई नई नस्लें जो है, नए बच्चे हैं, उनको नहीं मालूम कि पानी कहां से आता है। वो तो ये समझते हैं कि पानी पाइप से आता है, पर वो पानी पाइप में से कहां से आ रहा है उनको ना होता है। वो सिर्फ देखते हैं कि सरफेस वाटर में नदी नाले दिखाई देते हैं, पर उस नदी नाले में पानी कम होता है, ग्राउंड वाटर में ज्यादा होता है। तो हम बात करते हैं ग्राउंड वाटर को मैनेज करना हर लोगों को आना चाहिए, पता है कि ग्राउंड वाटर का रिलेशन सरफेस वाटर से ही है। यदि ग्राउंड वाटर अच्छा होगा तो अभी आप लोगों की समस्याएं खत्म होंगे। इन माई व्यू बिल्डिंग सेवरल स्मॉल रिजर्व ऑफ फ्यू मेगा प्रोजेक्ट, छोटे छोटे रिजर्वायर यदि आप बना देंगे तो वो उस जगह का ग्राउंड वाटर को, ग्राउंड वाटर टेबल को, वाटर टेबल को राइज करेगा। फिर उसके बाद में और जो वेटलैंड होते हैं उनको प्रोटेक्ट करने की आवश्यकता है, उसमें कोई भी इंक्रोचमेंट ना हो। सॉइल मैनेजमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट परमिट्स रिचार्जिंग एंड इट रिड्यूसेस द नीड फॉर लार्ज डैम्स, क्योंकि बड़े डैम जो होंगे वो नुकसान तो पहुंचा भी सकते हैं, पर फायदा उसको आने वाले समय में होगा, पर ज्यादा फायदा नहीं होगा। आपको स्मॉल डैम से यदि आप बना लेंगे उसमें ज्यादा फायदा। तो ट्रीटिंग एंड रिसाइकलिंग म्यूनिसिपल वेस्ट ये भी बहुत जरूरी है फॉर एग्रीकल्चर यूज, और लीकेजेस जो डैम के पास है पता नहीं चलता, पर कई हजारों लीटर पानी उन डैम्स और कैनाल्स में से निकल जाता है, उसको भी बचाना जरूरी है। ये कुछ रेन वाटर रिचार्जिंग के कुओं को रिचार्ज करने का तरीका है, ये चेक डैम बनाने का तरीका है, ये सब सरफेस डैम है जो हाइड्रोजियोलॉजिकली इस पानी को यदि कब को रोकना है, आपको यहाँ पर पानी को रोकना है, इस पानी को इधर नहीं ले जाना है, तो आपको एक सब सरफेस डैम बनाते हैं ताकि यहाँ का ग्राउंड वाटर भी इनरिच हो जाए, उसका वाटर टेबल ऊपर चले जाए और इस जगह पर लोगों को पानी मिले। ये फॉर्म छोटे छोटे आप फॉर्म पॉन्ड्स बना सकते हैं जो कि वाटर टेबल को इनरिच करेंगे। रेन वाटर हार्वेस्टिंग रूफ टॉप, बहुत सारे मेथड्स हैं। एक शहर का अमाउंट ऑफ रेनफॉल यदि आपको मालूम है, इन दोनों का यदि आप इंटू कर दे दी वॉल्यूम ऑफ वाटर रिसीव, उतना पानी आप पूरे रेनफॉल में ले सकते हैं, और ये इतना पानी होता है कि आपका एक परिवार साल भर आराम से उस पानी को यूज कर सकता है। तो इसको छोटे स्तर और बड़े स्तर पर भी ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जा सकती है। इस पर कभी हम आपको रेन वाटर हार्वेस्टिंग के कई मेथड्स उस पर डिस्कस करेंगे। फिर जो ग्राउंड वाटर रिचार्ज है आर्टिफिशियली और नेचुरली होता है, तो यदि आर्टिफिशियली करना है तो रिचार्ज पिट जहां पर रॉक्स ऐसी हैं कि जहां पर पानी अंदर नहीं जा पा रहा है, उसके लिए रिचार्ज पिट बनाई जाती है, ट्रेंचेस बनाई जाती हैं, ट्यूबवेल्स होते हैं जो होते हैं, उन ट्यूबवेल्स को, उन रिचार्ज वेल को हम पानी, बरसात के पानी को अंदर रिचार्ज कर सकते हैं। देयर आर सो मेनी टेक्निक्स फॉर दिस ऑल्सो। टॉकिंग अबाउट द वर्चुअल वाटर, लेटेस्ट टर्म, न्यू टर्म इज इंट्रोड्यूस्ड बाय एलन रेफरिंग टू द वॉल्यूम ऑफ वाटर नीडेड टू प्रोड्यूस एग्रीकल्चर कमोडिटीज। कोई भी कपास हो, कोई भी जो भी चीज है, वो पानी कितना लगेगा प्रोड्यूस होने तक, दैट इज कॉल्ड हिडन वाटर, उसको एम्बेडेड वाटर भी बोलते हैं, एक्सोजिनस वाटर भी बोलते हैं, और यही वाटर फुटप्रिंट है। आप सुना होगा टोटल वाटर यूज फॉर प्रोड्यूसिंग एनी आइटम। तो एज आई मेंशन यू, इंडिया इज इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर इन वर्ल्ड, और जापान इज मोस्ट इम्पोर्टेंट, पानी लेता है, देता कुछ नहीं है, पानी को लेता है। हमारे हम कुछ देश से हम जो चीज देंगे वो जापान ले लेगा। हम कई चीज को एक्सपोर्ट करते हैं, हम कम चीजें इम्पोर्ट करते हैं, तो इंडिया इज द। अब एक इससे छोटे से उदाहरण से समझिए, यदि आपको एक कप राइस कुक करना है तो आप बोलेंगे कितना पानी चाहिए, तो कोई बताएगा आपको 2 कप पानी। यदि आप दूसरे तरीके से अभी आप देखो कि इट टेक्स 2173 लीटर्स ऑफ वाटर टू प्रोड्यूस 1 केजी ऑफ। एक पिक्चर है, मतलब उस चावल को
एक किलो चावल को 2173 मीन्स 2173 लीटर्स वाटर चाहिए तब वो आप ऐसे। और इसमें ये जो आपका देख रहे हैं आउट ऑफ दिस 1488 लीटर्स पानी जो है रेन वाटर का, 433 पानी हो सकता है कि सरफेस और ग्राउंड वाटर का, और कुछ 242 लीटर्स ऑफ पानी रिक्वायर्ड टू कैरी ऑफ द पॉल्यूटेंट्स प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द प्रोसेस। तो ये सब कुछ यदि आप कैलकुलेट करेंगे दिस इज द वर्चुअल वाटर। और एक सर्वे ने पता लगाया है, समस्या है जो इंडिया में जो बाहर एक्सपोर्ट होता है 37.2 लाख टन्स बासमती हमसे। टू एक्सपोर्ट दिस राइस द कंट्री यूज अराउंड रिजर्व वाटर, इट मींस 10 ट्रिलियन लीटर्स ऑफ वाटर इज वर्चुअल वाटर। इसमें 1/5 जो है दिस वुड हैव बीन सरफेस। और दूसरा एक थोड़ा सा उदाहरण कुछ आइटम्स के लिए, आर्टिकल्स के लिए, कि एक 1 लीटर ऑफ मिल्क इट नीड्स 2500 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 स्लाइस ऑफ ब्रेड उसमें 40 लीटर पानी चाहिए, 1 पोटैटो 100 ग्राम 25 लीटर्स, 1 बैग ऑफ पोटैटो चिप्स क्योंकि इसमें प्रोसेसिंग होती है 200 ग्राम का होगा 185, 1 कप ऑफ कॉफी 140 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 एप्पल 100 ग्राम यदि है तो 70 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 ग्लास ऑफ एप्पल जूस दैट इज 190 लीटर्स ऑफ वाटर, 20 ग्राम 13 लीटर्स ऑफ, 1 केजी ऑफ कॉटन, कॉटन इज इंपॉर्टेंट दिस इज क्रैश क्रॉप, क्रैश क्रॉप मीन 9270 लीटर्स ऑफ 1 केजी ऑफ कॉटन, व्हेन इट बिकम्स धोती 1 कॉटन धोती ऑफ 2 yards इट रिक्वायर्स 3500 लीटर्स ऑफ, 1 सिल्क सारी 35,000 लीटर्स ऑफ वाटर मीन्स, सो मच ऑफ वर्चुअल वाटर इज रिक्वायर्ड फॉर ऑल दीज। 1 केजी ऑफ राइस 5,000 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 शीट ऑफ पेपर 10 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 केजी ऑफ शुगर 1,200 लीटर्स ऑफ वाटर, 1 केजी ऑफ व्हीट 1,000 लीटर्स ऑफ वाटर, 1/2 केजी ऑफ मैज 409 लीटर्स ऑफ वाटर, 1/2 केजी ऑफ सोयाबीन 818, 50 ग्राम 4,150, 1 एग 200, 1/2 केजी ऑफ चिकन 1,400, 1 लीटर ऑफ बियर 686, 1/2 केजी ऑफ मटन 480 एंड 12,000 लीटर ऑफ वाटर। सो दीज आर दी सम फिगर ऑफ वर्चुअल वाटर, कितना पानी इन सब चीजों को बनने में लगा, चाहे वो इंडस्ट्रीज हो चाहे एग्रीकल्चर। यदि ऐसे ही सब कुछ रहा और हमने पानी को एक्सपोर्ट करते रहे तो 500 साल के अंदर हमारी पूरी वाटर सप्लाई खत्म हो जाएगी, ये माना गया मतलब कैलकुलेशन के। और चाइना जो है वो एक नेट इंपोर्टर ऑफ फूड है, उसके कोई लॉस नहीं होगा क्योंकि वो पानी को एक्सपोर्ट नहीं करता, पानी को लेता है, इंपोर्टर है वो। अब क्या होप्स हो, क्या इनोवेटिव आइडियाज हैं जो वाटर मैनेजमेंट को सही करने में लगेंगे, हैव अ लुक। वी हैव टू प्लांट मोर एंड मोर ट्रीज, वी हैव टू अवॉइड पॉल्यूशन, चाहे घर में हो चाहे कहीं इंडस्ट्री हो, जिसका जो भी है वो अपने घर से पानी को पॉल्यूट करने की कोशिश नहीं करे। वी हैव टू कंजर्व वाटर, भी जहां से भी उसको पता लगता है वो आपको पानी को कंजर्व करे, ट्रेडिशनल मेथड को ठीक करे, घर वाले पानी को ठीक करे, वेस्ट वाटर को मैनेज करे। और कई टेक्नोलॉजीज इनोवेशन नए नए जो अभी सिक्स हैं, कई लोग हैं जो नई टेक्नोलॉजीज और इनोवेशन कर रहे हैं जो कि पानी को मैनेज कर सकते हैं। वाटर प्योरिफिकेशन सिस्टम, आरओ सिस्टम, आपने नाम सुना होगा कि आरओ नहीं होना चाहिए, कई एक डिबेटेबल क्वेश्चन है, कई लोग उसको यूज करते हैं कई लोग नहीं करते क्योंकि उसमें 3 times पानी ज्यादा खर्च होता है। और आरओ हमारे लिए 200-250 यदि TDS है पानी में लाने की आवश्यकता नहीं है, ये माना गया है। और यदि उससे ज्यादा सिलाइन वाटर है, मार्शी वाटर है, तो आप आरओ लगाइए तो वो पानी को उसके TDS को कम करता है क्योंकि इस आरओ के अंदर 3 गुना पानी ज्यादा लगता है। सी वाटर डिसैलिनेशन, उन जगहों पर जहाँ कोस्टल एरियाज है जहाँ पानी की कमी है जैसे चेन्नई, वहां पर डिसैलिनेशन करना पड़ेगा, इट्स अ वन टाइम प्रोजेक्ट। एक बार में भी आपने एक प्रोजेक्ट को लगाया, हर करोड़ों रुपए लगाया एक प्लांट को बनने में, पर जब पानी आता है तो 6 पैसे प्रति लीटर पानी उसमें से निकलता है, तो ये है तो सस्ता है पर उसका खर्चा प्रोजेक्ट बहुत बड़ा महंगा है। वाटर की
एक मंजूर में चेन्नई के पास 35 किलोमीटर नॉर्थ ऑफ चेन्नई, ये वो आपका साउथ एशिया का सबसे बड़ा प्लांट है डिस्टिलेशन, जहां पर ये 100 मिलियन लीटर्स का कैपेसिटी है इसकी। और ये दूसरा एक और है नेमेली, ये भी चेन्नई में है, जो कि 36 पॉइंट वाटर इट प्रोड्यूसेस एवरी ईयर। अभी थर्ड इज इन प्रोग्रेस, मतलब तीसरा भी जो बन रहा है वो भी चेन्नई के अंदर बन रहा है। तो दिस टेक्नोलॉजी इज डेवलप्ड बाय नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशन टेक्नोलॉजी। इसमें वार्म वाटर इज पम्प्ड इनटू अ वैक्यूम फ्लैश चैम्बर एंड द रिजल्टेंट वेपर इज कंडेंस्ड यूजिंग कोल्ड वाटर टू गेट क्रिस्टल क्लियर पोर्टेबल वाटर। तो चेन्नई के अंदर पानी उस मेट्रो में दिया जा रहा है, और आने वाले समय में एक और तीसरा प्लांट वहां बन जाएगा। पर वो खर्चा जैसे मैंने बताया इट्स वेरी कॉस्टली, पर जब वो डिसलाइट होने के बाद वो कॉस्ट इट मस्ट बी अराउंड 6 पाइस पर लीटर, 6 पैसे एक लीटर में होता है। दिस इज अचीवमेंट, दिस इज इनोवेटिव आइडिया। लो फ्लश टॉयलेट आजकल देखेंगे तो कई तरह के फ्लश जो मिलते हैं टॉयलेट्स वो कई तरह के होते हैं। तो उसमें कभी कभी आपको दो मॉडल मिलेगा, सिंगल फ्लश मॉडल मिलेगा, डबल फ्लश मॉडल मिलेगा। जो पानी का देखेगा 6 लीटर फुल फ्लश में होता है और 4.5 लीटर रिड्यूस फ्लश में होता है। तो हम पानी को इसमें बचा सकते हैं। आजकल एक और नई चीज होगी, वॉश बेसिन डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है, तो उससे भी आपने यदि ब्रश किया कुछ किया वो पानी उस टैंक में चला जाता है, आप उसको फ्लश कर दीजिए। तो इस तरह से नई इनोवेटिव आइडियाज कई साइंटिस्ट करते हैं, जिससे हम पानी को अपने घर से अपनी जगह कर सकते हैं। और एक जैसे मैंने आपको बताया म्यूनिसिपल एरिया में यदि कोई पानी कहीं टैप पे से पानी एक दिन में निकलेगा इतना वेस्ट होगा, और यदि आप वो पूरे साल का देखेंगे तो 5,500 लीटर वाटर पर ही है, मतलब एक जगह के लिए। और यदि आप ऐसे बहुत सारी जगह पर यदि पानी लीक हो रहा है कि करोड़ों लीटर पानी हम वेस्ट कर लेते हैं, यदि हम उसको ही सुधार देंगे तो हम पानी की बचत कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ इसलिए स्पष्ट कर दूं कि हमारे पास पानी की कोई कमी नहीं, अभी आ जाए तब भी पानी की कमी नहीं होगी, कमी सिर्फ हमारे मैनेजमेंट की है। यदि हम प्रॉपर मैनेज करेंगे तो हमारा जो देश है वो पानी की किल्लत से महफूज रहेगा। थर्ड टेक्नोलॉजी अभी आई है, दैट इज अ ऑटोमेटेड लीक डिटेक्शन सिस्टम, जो कि एक सेंसर बेस्ड है, और जहां पर भी कहीं लीक होता है उसकी वो सूचना देता है, सेंसर देता है, जैसी वो सूचना आती है तो और उसके बाद काम चालू हो जाता है। तो इस तरह की टेक्नोलॉजी आज के समय में बहुत जरूरी है। और सेंसर बेस्ड स्टॉप वॉल्व भी आ गए, ये आपने देखा होगा पब्लिक यूरिनल, कभी जाएंगे और कभी मेट्रोस में जाएंगे, अभी धीरे धीरे बाकी जगह पर भी आ रहा है कि आप यदि यूरिनल स्पॉट पर जाएंगे तो जैसे आप खड़े होते हैं आप ऑटोमेटिकली पानी शुरू हो जाता है, और उसके बाद में आप हटते हैं वो ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है। तो इसमें बहुत सारे पानी की बचत होती है, इट कंज्यूम्स ओनली 10% ऑफ द वाटर, जबकि हमको यदि वो लगातार पानी होती है तो करोड़ों लीटर पानी बह जाएगा। तो दिस इज वेरी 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 इनोवेटिव आइडिया, एंड प्रेजेंटली इट इज नॉट कॉस्ट इफेक्टिव एंड इट शुड बी यूज इन ऑल पब्लिक टॉयलेट्स। जैसे मैंने आपको मेंशन किया था ड्रिप इरीगेशन, माइक्रो इरीगेशन जो होता है ना, ये जरूरी है हमारे क्रॉप्स के लिए। आपका यदि स्प्रिंकलर हो, या कोई आपने देखा होगा कि ईस्टर्न स्टेट्स में एक बेम्बू इरीगेशन टेक्निक है, बहुत ट्रेडिशनल है, जो बांस को पाड़ कर और उसमें से पानी को भेजते हैं, और हर जो बांस को काटने के बाद में बीच में छेद कर दिए जाते हैं, तो एक एक बूंद पानी जो है वो ड्रिप करता है, और वहां पर पान की खेती ज्यादा होती है, वो तो पान की ड्रिप इरीगेशन वहां पर बांस के द्वारा होता है, ट्रेडिशनल मेथड। उन जगहों पर जहां पर ज्यादा बारिश होती है, यहां पर फेरो सीमेंट प्लांट इज वेरी लो कॉस्ट, आरसीसी का होता है, मशीनरी प्लास्टिक का है, इसमें वायर मैश लगाया जाता है, ये वायर मैश, और इसको जमीन में नीचे लगा दिया जाता है, इसको पूरा मशीनरी वर्क करके लाइट इन वेट एंड कैन मोल्डेड इनटू एनी शेप, एंड इट इज बिलीव टू लास्ट फॉर अराउंड
25 years with little maintenance. और मैक्सिमम पानी जो बरसात का पानी है प्लांट के अंदर सेव कर सकते हैं ताकि आने वाले समय में आप उस पानी को यूज करें. तो जहां पर ज्यादा बारिश होती है इफेक्टिव इन हाई रेनफॉल रीजन. तो दिस इज वेरी वेरी गुड डिवाइड. बेम्बू इरीगेशन जैसे मैंने अभी आपको बताया ईस्टर्न स्टेट में वहां पर पान की खेती जो होती है ब्लैक पेपर पान वहां पर ये खासी और जयंतिया ट्राइब्स जो होते हैं स्थानीय टेक्निक ट्रेडिशनल मेथड है जो आज भी चल रहा है. आप यदि देखेंगे तो यहाँ पर ये दिया हुआ है ये पूरा का पूरा बांस को आधा कर लिया है और उसके बाद में जोहड़ जो है जो कि मड़ाकास कर्नाटका में उसका नाम है ये वाटर सॉक पिट्स कहलाते हैं. प्रेमगारा उड़ीसा में कहलाता है जोहड़ राजस्थान में कहलाते हैं. आपने नाम राजस्थान के हैं मैग्सेसे अवार्डी हैं. इन्होंने कई जगह पर मतलब आपने पूरे राजस्थान में पानी वाटर कंजम्पशन. हेलो एम आई ऑडिबल यस सर जोहर जो है वो जैसे वाटर बॉडीज में कोई भी नदी को एक तरफ से यदि हाई एलिवेशन में है तो थ्री साइड्स में उसको रोक दिया जाता है और पानी नेचुरल जो वाटर है वहां पर इकट्ठा हो जाता है. तो उस पानी को रोकने के लिए जोहर या भी दूसरे नाम जो है मैंने आपको बताया इसकी यूज करना चाहिए ताकि ओपन एरिया में जहां सरफेस वाटर है बरसात के पास जो पानी इकट्ठा होता है उसको और उससे हमारा ग्राउंड वाटर भी रिच होगा. तो दिस इज अ वेरी कॉस्ट एफिशिएंट एंड सिंपल स्ट्रक्चर विच रिक्वायर्स नो एनुअल मेंटेनेंस. थोड़ी बहुत डिसिल्टिंग और क्लीनिंग होती है इस तरह से इन जोहड़ से फार्मर्स जो है वो अपनी इरिगेट कर सकते हैं अपनी फील्ड्स को इन मेनी पार्ट्स ऑफ द इंडिया. जैसे मैंने आपको बताया ट्रेडिशनल मेथड में स्टेप वेस्ट इसको स्टेप वेस्ट बोलते हैं क्योंकि इसका वॉल्यूम ज्यादा होता है और ये सब ये आप समझिए कि ग्राउंड वाटर है जो ऊपर की सीढ़ियों से लेके नीचे आता है. आप नीचे देख रहे होंगे ये पानी इकट्ठा है यहाँ पर पूरा वॉल्यूम आप देखेंगे तो इतना वॉल्यूम है कि आपको कई ट्यूबवेल्स इसके अंदर समा जाए. तो इतना पानी उस एरिया में पर आजकल क्या होता है कि डंपिंग यार्ड्स बन गए यहाँ पर कचरा इकट्ठा होता है. इनको यदि हम रिवाइव करें जीवित कर लें तो आप अपने शहर में इतनी पूर्ति हो सकती है उस पानी से आप अंदाजा लगा के नहीं देख सकते. कई जगह पर अभी भी ये वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं जयपुर का एक राजस्थान में बहुत सारे हैं. इस तरह के वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर को हमको रिवाइव करना है. अभी अभी एक नैनो टेक्नोलॉजी उसमें आई है प्यूरिफिकेशन वाटर प्यूरिफिकेशन सिस्टम है विच रिमूव द माइक्रोब्स बैक्टीरिया एंड अदर मैटर फॉर वाटर यूजिंग कंपोजिट नैनो पार्टिकल्स. तो ये अभी एक नया इनोवेशन है जिसके कारण हमारा वाटर प्यूरिफिकेशन जो होगा वो अच्छा हो जाएगा और जो 80% बीमारियां होती हैं वो हम उस पर कंट्रोल कर सकते हैं पानी से जो बीमारियां होती हैं. और भी सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं मोटिवेशन आप मोटिवेट करिए. एक ये हमारा अवेयरनेस का एक कैंपेन है एक लेक्चर है तो दिस इज ऑल्सो दिस इज मोटिवेशन. यू कैन हैव डिस्कशन अमंग योर फ्रेंड्स अमंग योर सोसाइटी. आप प्रमोट कर सकते हो कि वाटर मैनेजमेंट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाटर कंजर्वेशन टेक्निक्स के बारे में बताइए उनको इंकरेज करिए अपने घर में जो छोटे मेथड यूज करिए ताकि पानी को मैनेज करें. कुल मिलाकर आपको अवेयरनेस क्रिएट करना है और जैसे मैंने आपको बताया था 2019 में एक जल शक्ति नाम का न्यू इंटीग्रेटेड वाटर मिनिस्ट्री जो पुरानी मिनिस्ट्रीज थी वाटर रिसोर्सेज रिवर डेवलपमेंट गंगा रेजुवनेशन एंड ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन इन तीनों विभाग को एक ही विभाग में कर दिया और गवर्नमेंट का जो प्लानिंग है वो सीरीज ऑफ नेशनल इनिशिएटिव लेना है पब्लिक अवेयरनेस के ऊपर अबाउट वाटर कंजर्वेशन. इसमें जल शक्ति अभियान है टू प्रमोट वाटर कंजर्वेशन ऑफ इंडिया मोस्ट वाटर स्ट्रेस डिस्ट्रिक्ट जैसे मैंने आपको पहले बताया था उन जगहों पर ये वाटर कंजर्वेशन टेक्निक्स के बारे में बताया जाएगा जल शक्ति अभियान में. मिशन जो है वो पाइपलाइन उन जगहों पर जहां पानी नहीं पहुंचा है
146 मिलियन रूरल हाउसहोल्ड्स वहां पर 2024 में जीवन मिशन के द्वारा पानी पहुंचेगा। एंड वन मोर योजना इज अटल भूजल योजना टू इंप्रूव द ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट थ्रू कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इन। तो दिस इज वेरी वेरी वेलकम न्यूज, ताकि हमारे आने वाले समय में, क्योंकि पानी पर बहुत जोर है, पानी पर बहुत बात हो रही है, पानी पर ज्यादा रिसर्च हो रही है, हमारे उनको चाहिए कि वो हाइड्रोजियोलॉजी पर काम करें। और एक एडिशनल टूल, आप कोई भी आप समझिए जीआईएस का ले लीजिएगा, रिमोट सेंसिंग एप्लीकेशन सेंटर पर जहां पर भी आपके पास है वहां करें, एक एडिशनल टूल रखें, क्योंकि हर सीजीडब्ल्यूपी ने पूरे इंडिया के डिस्ट्रिक्ट मैप्स बना दिए हैं, हाइड्रोजियोलॉजिकल मैप्स बना दिए हैं, जिनमें कई इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। स्टार्टअप शुरू कर सकते हैं आप, अपने पास एक एनजीओ बना सकते हैं और इस तरह के प्रोजेक्ट आप लेकर हमारे कंट्री के लिए, डेवलपमेंट के लिए काम कर सकते हैं। डेमो बाय डूइंग नुक्कड़ प्ले, बाय वर्कशॉप सेमिनार्स, रोल ऑफ मीडिया इज वेरी इंपॉर्टेंट। जो चीज आपके पास है, जो बता रहे हैं, वो कम से कम कम्युनिकेट होना चाहिए, ताकि करोड़ों लोग उसको पढ़ें, उन मेथड्स को पढ़ें, क्योंकि कभी आज जैसे मैं को नहीं मालूम ग्राउंड वाटर कहाँ रहता है, किस प्रकार से रहता है, किन रॉक्स में रहता है, ये नहीं मालूम। तो जब तक सबको नहीं मालूम पड़ेगा कि हमारा हाइड्रोजियोलॉजी किस तरह का काम करता है, तब तक मेरे ख्याल से हम अच्छे तरीके से नहीं प्रस्तुत कर पाएंगे। पब्लिक पार्टिसिपेशन मस्ट, हर जगह पर आपका पब्लिक पार्टिसिपेशन होना चाहिए, अपने शहरों में, अपने गाँव में, हर जगह पर छोटे छोटे सेमिनार लगाए जाना चाहिए। और ट्रेनिंग टू वर्कर्स एंगेज इन वाटर सेक्टर, जो जो आदमी इसमें काम करता है, पानी के लिए, पानी के सेक्टर में काम करता है, उन सबको प्रॉपर ट्रेनिंग दी जानी चाहिए, क्योंकि सिविल इंजीनियर डिफर हमसे कर सकते हैं, पर यदि हम उनको बताएंगे कि हाइड्रोजियोलॉजी क्या होता है, तो मेरे ख्याल से वो अच्छी तरह से काम करेंगे, अच्छे स्ट्रक्चर बनाएंगे। एक छोटा सा मैनेजमेंट का प्लान, मैंने भोपाल अपना शहर जाने जा रहा हूं, एक हमने एक प्लान बनाया है। भोपाल की पॉपुलेशन लगभग 20 लाख मानी, और लगभग 4 लाख फैमिलीज यहां रहती हैं, और 4 लाख फैमिली यदि रोज 10 चाहे 10 लीटर पानी कैसे बचा सकते हैं, छोटे से दो उदाहरण मैं आपको दूंगा। एक तो आप अपना कंट्रोल करिए डेली नीड्स में, जितना पानी है उसको थोड़ा थोड़ा बचाने की कोशिश करें, आपने कम पानी यूज करें, कार को धोने में कम, जो बहुत सारे ऐसे टेक्निक्स हैं जो आप उसको यूज करके कम पानी कर सकते हैं। दो चीजें मैं बताऊंगा कि यदि आपके घर में कोई मेहमान आता है, तो आप पानी को परोसने के लिए आप पानी उनको, और हमारे यहाँ एक मेंटेलिटी है कि आदमी संकोच में एक घूट पानी पिएगा, दो घूट पानी पिएगा और गिलास वहीं रख देगा। इस तरह से सपोज यदि 4 लोग आए, उन्होंने बहुत कम पानी पिया, तो हमारा पानी 2 गिलास पानी हमारा वेस्ट हो गया। यदि ये 2 गिलास जैसे कई तरह से आप लेके चलोगे, तो अभी एक ऐसी बकेट में आदि पानी को आप दूसरा तरीका। एक और दूसरी मेंटेलिटी हमारे यहाँ होती है कि जब नल आता है, मतलब पाइप्ड वाटर आपके घर में आता है, सपोज सुबह 8 बजे आ रहा है, तो महिलाएं और ज्यादातर पुराना घड़ों का पानी या जिसमें पानी को रखती है वो पानी फेंक देती। आप समझ लीजिए कि 10-20 लीटर पानी तो हमारा ऐसे ही चला जाता। तो मैं तो सिर्फ 10 लीटर की बताऊं, को भी किसी कंटेनर में रख दें, और आप अपने ऊपर जहां पर आपने छोटा मोटा आदि गार्डन बनाया हुआ है, आपने गमले रखे हुए हैं, या आप अपने बाथरूम में यूज कर सकते हैं उस पानी को, 4 लाख बार रोज 10 लीटर पानी भी यदि बचाते हैं, तो रोज का पानी 40 लाख लीटर पानी हम बचा सकते। तो आप यदि पूरी कंट्री को देखें, पूरी समझे, आप अपने घर से 10 लीटर पानी भी यदि आप रोज बचाएंगे, तो आप लाखों करोड़ों लीटर पानी हमारे देश के लिए बचा सकते हैं। और दूसरा, जैसे मैंने बोला, प्लांट जरूरी है, अपने डे पे, एनिवर्सरी डे पे, मेमोरेबल डे पर किसी को कोई दूसरा तोहफा देने से अच्छा एक छोटा सा सैपलिंग्स दें, एक छोटा सा प्लांट दें, और उस प्लांट को आप अपने घर में लगाएं, अपने इंस्टीट्यूशन ऑफिस में लगाएं, जहां है उसको मेंटेन करें। आप देखेंगे कि जब आपकी आयु 25-30 साल और आप बड़े होंगे, तो वो पेड़ आपसे बड़ा हो जाएगा। इस तरह से हम अपनी अर्थ को सेव कर सकते हैं, अपने एनवायरमेंट को सेव कर सकते हैं।
जैसा मैंने प्रोफेसर सिंह को प्रॉमिस किया था कि मैं छोटा सा करियर प्रॉस्पेक्ट्स भी हाइड्रोजियोलॉजी के बारे में बताऊंगा। तो हाइड्रोजियोलॉजिस्ट एक सीजीडब्ल्यू की डिपार्टमेंट है, जीएसआई के एग्जामिनेशन के थ्रू उसमें एंट्री होती है, क्लास वन ऑफिसर होता है सेंट्रल गवर्नमेंट का। इसमें आप डायरेक्टली सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय बन सकते हैं। उसमें रिटन टेस्ट होता है, जीएसआई एग्जामिनेशन, जियोलॉजिस्ट एग्जामिनेशन, उसमें से आप हाइड्रोजियोलॉजिस्ट आपको स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। फिर उसके बाद स्टेट गवर्नमेंट में इसी तरह का एक डिपार्टमेंट होता है, ग्राउंड वाटर सर्वे डिपार्टमेंट। तो यहाँ पर भी जियोलॉजिस्ट होते हैं, हाइड्रोजियोलॉजिस्ट होते हैं। आजकल हमारे प्रदेश में पीएचई में कुछ हाइड्रोजियोलॉजिस्ट की नियुक्ति हुई है, हर डिस्ट्रिक्ट में तो नहीं हुई है पर कुछ डिस्ट्रिक्ट में हुई है। तो यहाँ आते हैं, एक वाल्मी है, वाटर एंड लैंड मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट, यहाँ पर भी आपको हाइड्रोलॉजिस्ट या हाइड्रोजियोलॉजिस्ट की नियुक्ति होती है। एक सीडब्ल्यूसी है, सेंट्रल वाटर कमीशन, ये भी सेंट्रल गवर्नमेंट है, यहाँ पर भी हाइड्रोजियोलॉजिस्ट की नियुक्ति होती रहती है। इसके अलावा कई एनजीओ, आजकल इंडस्ट्रीज में आपने देखा होगा कि हाइड्रोजियोलॉजिस्ट की वो नियुक्ति करते हैं। तो ऐसे कई जगह पर वाटर सेक्टर में जो कि एनजीओ के द्वारा गवर्न होते हैं वहां पर भी हाइड्रोजियोलॉजिस्ट बन सकते हैं, पर इनका जो नंबर है वो कम है। पर आप अपना जो भी एडिशनल टूल, जैसे मैंने आपको रिमोट सेंसिंग जीआईएस का बताया, उसको यदि आप कर लेंगे तो आपके चांसेस इन जगहों पर जाने के लिए ज्यादा होंगे। आप एक एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं, आप अपने एक वाटर टेस्टिंग लैब जो कि वाटर टेस्ट करेगी और बताएगी कि आपके पानी में क्या कमी है, आपका टीडीएस कितना है, इसमें आप कोई पानी पीने लायक है कि नहीं, और उसके बाद में आप उसको नॉमिनल फीस में आप उनकी वाटर टेस्टिंग, उसी हिसाब से आप सॉइल टेस्टिंग कर सकते। तो सॉइल में कौन से मेजर न्यूट्रिएंट्स कम है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कम है, कौन से न्यूट्रिएंट कम होने से, कौन सी मशीन्स होती हैं, उसमें 8-10 वर्कर होते हैं, एक ड्रिलर होता है, आप उनको खुद भी आप अच्छा काम कर सकते हैं और दूसरों को नौकरी दे सकते हैं, आप एम्प्लॉयर बन सकते हैं। इस तरह से आप अच्छा स्मार्ट सेटअप बना लीजिए और उसमें गवर्नमेंट भी आपको फाइनेंस करेगी। फिर आप एक जियो फिजिकल सर्वे का काम कर सकते हैं, आप बड़ा काम नहीं कर सकते तो आप जियो फिजिकल सर्वे करें, और ये पॉसिबिलिटी है कि कहाँ पर पानी होगा तो सोचें कि यहाँ पानी आपको मिल जाएगा, तो ये भी एक छोटा सा स्टार्टअप आप बना सकते हैं। फिर आप एक कंसल्टेंट बन सकते हैं, यदि आप कुछ नहीं कर सकते, आप रेन वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर, आर्टिफिशियल रिचार्ज स्ट्रक्चर, क्योंकि आप जियोलॉजी के लोग हैं, हाइड्रोजियोलॉजी आपने पढ़ा है, आपने पेट्रोलॉजी का आपके पास नॉलेज है, तो आप एक अच्छे हाइड्रोजियोलॉजिस्ट बन सकते हैं। तो आप उनको बता सकते हैं कि इतना यहाँ की सब सरफेस जियोलॉजी ये है, पानी मिलेगा यहाँ पर, आप अच्छा हार्वेस्टिंग करिए, यहाँ पर रेन वाटर को हार्वेस्ट कर सकते हैं या आर्टिफिशियली हार्वेस्ट कर सकते हैं, किसी भी तरह से हम आपको कंसल्टेंट। आप बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, एनजीओ बनाए और उसके बाद में गवर्नमेंट से प्रोजेक्ट लेकर ये वाले काम करिए, रेन वाटर हार्वेस्टिंग और आर्टिफिशियल रिचार्ज स्ट्रक्चर, क्योंकि ये आपके लिए भी जरूरी नहीं है, ये हमारे देश के लिए भी, हमें हमको पानी की आवश्यकता होगी। और यदि आपका रुचि आपके पढ़ाने में है, आप अच्छे एकेडमिशियन बन सकते हैं, अच्छे टीचर बन सकते हैं। पर मैं आपको ये फिर भी बोलूंगा कि लेने के लिए आपको रिमोट सेंसिंग जीआईएस जरूरी करना चाहिए, क्योंकि आजकल बिना, मतलब आप समझ लीजिए कि उस रिमोट सेंसिंग जीआईएस के द्वारा आप बहुत कुछ प्रॉफिट हुए। एंड इम्पॉर्टेंट थिंग्स टू रिमेम्बर, एवरी ड्रॉप इज वेरी वेरी प्रेशियस, सो सेव एवरी ड्रॉप ऑफ वाटर, एवरी ड्रॉप काउंट्स। स्टॉप लीकेजेस, जैसे हमने आपको बताया, घर में जो आपके लीकेजेस हो रहे हैं उनको बंद करवाइए, आपके आस पड़ोस में कहीं हो रहे हैं तो आप म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को फोन करिए, वो बंद करवाइए, दूसरों को मोटिवेट करिए, कौन बताइए कि हमारे पानी का कीमत क्या है, अबाउट इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर, और मॉडर्न टेक्निक्स को अप्लाई करिए, जो जो आपके पास चीजें हैं, अच्छे वाले फ्लश टैंक है वो ही है, जितना पानी कम खर्च हो सकता है जिसके द्वारा, उसको करने की कोशिश करिए। और लोग 3R की बात करते हैं, मैं 5R की बात करता हूँ, रिड्यूस द रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर, रिड्यूस कर सकते हैं, पानी को कम करिए, कोशिश करिए कि उस कम लीटर में पानी में आपका काम हो जाए, और जो पानी आपने यूज कर लिया उसको रीयूज करने की कोशिश करिए, और ये में जो पानी फिर वापस चला जाए उसको रिसाइकिल करने की कोशिश, एसटीपी गवर्नमेंट का काम है, रिसाइकिल करिए। फिर रेजुवेनेट द वाटर बॉडीज, जो मैंने आपको बताया, रिवाइव करिए जो ट्रेडिशनल मेथड, पानी फैक्टर में बढ़ जाइए और कोशिश करिए कि आपके शहरों में कौन कौन से
ऐसी वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर्स हैं उनको ट्राई करिए वहां के कॉर्पोरेशन के द्वारा कि वो वाटर बॉडीज को रिवाइव कर पाए। यदि आपने रिवाइव कर दिया तो आप एक हमारे देश के लिए बहुत अच्छा काम करेंगे, क्योंकि ये पानी का मैनेजमेंट बहुत जरूरी है। और चीज जो वाटर बॉडीज है उनको रिस्पेक्ट करिए, इस तरह से हम पानी को बचाएंगे और अपना ग्लोबली बचेंगे, और ग्लोबली एंड एक्ट लोकली। इस तरह का मैं एक अवेयरनेस लेक्चर देता हूँ। इफ यू नीड एनी हेल्प फ्रॉम माई साइड फॉर द ट्रेनिंग मास अवेयरनेस इन योर इंस्टॉलेशन प्लीज कॉन्टेक्ट मी, माई नंबर। तो दिस इज ऑल अबाउट द वाटर मैनेजमेंट, वाटर कंजर्वेशन, वाट आर द इम्पोर्टेंट फैक्ट, वाट आर द चैलेंज, वॉट इज द विजन ऑफ 2050, एंड वॉट आर द इनोवेटिव आइडियाज, वॉट आर द सोल्यूशन टू कम्बेट दिस। By saying this, I am closing my lecture. Hope you will understand it properly. और आने वाले समय में आप हमारे देश के बहुत अच्छे नागरिक बने, और हाइड्रोजन अच्छा सब्जेक्ट है, अच्छी ब्रांच है, उसमें अच्छा योगदान दीजिए, आपका देश भी अच्छा होगा, आपको भी तकलीफ नहीं होगी। आने वाला समय आपका है, आपको रहना है अगले 50 पृथ्वी पर, तो आप पानी का मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, इसका ध्यान रखकर ही आगे कुछ कार्रवाई करें। बहुत बहुत धन्यवाद।